स्वामी अब तू कहाँ गयो? कड़ाओ का करे समर स्वामी, चलो दवैया ने बहुत बढ़िया बढ़िया आम लगा हुआ है, देखी था। बाप तू पिठिया कैसा आ गयो यार, तुम्हार खांसी बहुत परेशान करे, चलो दवैया लाई दी। मर्दे स्वामी पिठिया सब वो आ गए हैं। अरे मर्दे स्वामी तुम्हार खसिया बहुत परेशान करे, चलो दवैया लाई दी ना, हम कर जा खांसी आई हमारे हॉस्पिटल है, तुम्हें चलो दिखाई दी डॉक्टर अभी है। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। हॉस्पिटल पहुंच गया, चलो डॉक्टर साहब के दिखाई दी। के बहुत खांसी आवत है, देख लियो तो नहीं भर। अरे रुक जा भैया, अभी फोन पर बात करी थन। अरे देख लिया जाए। हाँ रुक जा, देखी। हाँ भैया फोन में रखी थन, मरीज हैं। हाँ भैया क्या समस्या है आपकी? क्या ये क्या बक रहे हो मादरचोद? डॉक्टर साहब इनके बहुत कस के खांसी आवत है, तनी देख लीजिए। मर्दे सामने तो हमें गोदी में खांसी आई गया यार, उठो। अरे भैया ये तो बहुत जबरदस्त खांसी है यार, जल्दी दवाई ले, हमें अभी बिरयानी खा कर। अरे मर्दे सामने हमें पिठिया खांसी आई गया यार, उतरो उतरो, पहले जैसे मरीज का इलाज ना करवा, हटो, हमें जाए दो।